गर्दन में इनकी नस दबी हुई है। इतना कम से कम इतने पहले से तो बहुत आराम है। मोहम्मद सरवर जी हैं आज हमारे पास, आए हुए हैं ट्रीटमेंट कराने के लिए, जो कि हैदराबाद से इलाज कराने के लिए आए हैं। और इनकी एमआरआई देख के हमें लग रहा है कि इनके C5 C6 लेवल पे डिस्क बल्ज है। इनकी C5 C6 गर्दन में इनकी नस दबी हुई है। और आपको क्या क्या प्रॉब्लम होती है? बस प्रॉब्लम हमको यही है, खाली हमें ये हिस्सा है पूरा, ये खाली दर्द करता है, बाकी और कोई दिक्कत नहीं। बाकी ये दर्द करता है, लेकिन इसमें जो एमआरआई में सीन हो रहा है कि आपके जो गर्दन में यहाँ पे नस दबी हुई है, डिस्क बल्ज हुआ पड़ा है, जिस कारण से आपको ये दर्द कंप्रेशन दिख रहा है। ठीक है, बाकी अभी हम आपका ट्रीटमेंट करते हैं, फिर आगे देखते हैं ना। एक लंबी सांस लीजिए, सांस छोड़ो, एक लंबी सांस, सांस छोड़ो, एक लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, ऐसे रखिए, बिल्कुल कंधा डाउन है ना, शरीर बिल्कुल ढीला। ये वाले एरिया में दर्द होता है, हाँ? एक लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, एक और लंबी सांस, सांस छोड़ेंगे, एक और लंबी सांस, सांस छोड़िए, एक और लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, एक और लंबी सांस, सांस छोड़िए। कमर में भी दर्द होता है आपको? ऊपर मिलेंगे। ठीक है, आप मेरी तरफ करवट ले लीजिए, थोड़ा सा आगे आएंगे और थोड़ा सा आगे आ जाइए। ये वाला पैर मोड़ लीजिए, नीचे वाला पैर सीधा। ठीक है, शरीर को बिल्कुल लूज छोड़ेंगे, ये वाला हाथ दे दीजिए। इसको यहाँ एक लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे, अभी तक जम जाएंगे, थोड़ा सा आगे आएंगे, बस बस, ये वाला पैर मोड़ लीजिए, नीचे वाला पैर सीधा रखेंगे। ठीक है, ये वाला हाथ दे दीजिए, एक लंबी सांस लेंगे, सांस छोड़ेंगे। ठीक है, बस सीधा लेट जाइए। हाथों में दर्द आता है क्या? कंधे में दर्द आता है? नहीं, कंधे में नहीं आता है। ठीक है, हाथ में दर्द नहीं आता? रख लीजिए, एक लंबी सांस, सांस छोड़िए, अब वॉक करिए, कर दीजिएगा 2-3 बार आराम से, तसल्ली से। अभी आपको फर्स्ट सेशन हुआ तो कैसा लग रहा है आपको? पहले से तो बहुत आराम है। पहले से आराम लग रहा है? पहले से आराम लग रहा है। आपने बहुत इससे पहले भी आपने बहुत ट्रीटमेंट कराया था? बहुत ज़्यादा हमने कराया, इतना दवा खा लिया हमने, इतना कम से कम इतने हमारे पास दवा के पैकेट है। अच्छा, कितने साल से परेशान थे आप? ये हो गए 2 साल हो गए। 2 साल से परेशान थे। हाँ। चिंता ना करिए, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। ठीक है, ठीक। कोई इतना टेंशन वाली बात नहीं है ना। ठीक है, और आज आपकी फर्स्ट सीटिंग हुई है तो आपको आराम है ना। थोड़ा सा आप अब घर पे जाएंगे ना तो थोड़ा सा यहाँ पे इसके आइस पैक से सिकाई कर लीजिएगा। आइस पैक लेके इसके यहाँ पे बर्फ से सिकाई कर लीजिएगा। आपको कल परसों थोड़ा सा दर्द होगा, उसके बाद नॉर्मल हो जाएगा, बिल्कुल ईजी हो जाएगा। तीसरे चौथे दिन से आपको बिल्कुल आराम लगने लगेगा। ठीक है, सेकंड विजिट आप 5वें दिन, चौथे या 5वें दिन आ सकते हैं। ठीक है।